सर्दियों के खास तिल और मूंगफली के लड्डू बनाने के लिए यहाँ पर एक पैन में तिल को डालकर अच्छे से हम भून लेंगे। साथ ही यहाँ पर मूंगफली को भी पैन में डालकर भूनेंगे और इसे ठंडा होने देंगे। अब इसी पैन में हम 1 चम्मच घी डालेंगे और इसमें गुड़ डालकर इसे अच्छे से मेल्ट कर लेंगे। अब इसमें जो भुनी हुई तिल थी उसे पीस कर डालेंगे और साथ ही यहाँ पर मूंगफली को भी पीस कर डाल देंगे। इसे अच्छे से मिला लेंगे और इसे एक बर्तन में निकालेंगे। इसमें डालेंगे इलायची पाउडर और इसे अच्छे से मिक्स कर कर इसके लड्डू बना लेंगे। और लीजिए तैयार है हमारे टेस्टी से ये विंटर स्पेशल तिल मूंगफली के लड्डू।